गाइस, तो कैसे आप सब लोग वेलकम बैक टू द गेम प्ले वीडियो। तो गाइस, आज हम लोग अपने यूट्यूब चैनल पे पहली बार एक ट्रेन का गेम खेलने वाले हैं गाइस। तो गाइस ये देखो, मैंने पहले ही ये रूट डिसाइड कर रखा है गाइस कि हमको कैसे कैसे चलना है। ओके गाइस, तो अभी हम यहाँ पे स्टार्ट ट्रिप करेंगे। गाइस ये देखो, ये चालू हो रहा है, ये चालू हो जाए गाइस, फिर हम इसको खेलेंगे और एक्सपीरियंस करेंगे कि ट्रेन रियल लाइफ में कैसे चलती है। गाइस इसको देखो, ये इंजन को पहले ऑन करते हैं। वैसे देखो, ये सब दिख रहा है ना। अभी हमको यहाँ पे देखना पड़ेगा। ये देखो, ये हमारा लोकोमोटिव ना लेफ्ट साइड का है। मैं यहाँ से ना कैमरा भी चेंज कर सकते। ये देखो, ये जो पैसेंजर दिख रहे हैं ना ऊपर, जो ये ग्रीन कलर का चढ़ रहे हैं, वो गाइस हमारे पैसेंजर चढ़ रहे हैं। ठीक है, अब ये जल्दी से बढ़ना ख़त्म हो जाए तो हम चले यहाँ से। बस आई थिंक ख़त्म हो गया। 3 सेकंड तक रुकते हैं। चलो गाइस, चालू हो गया। अभी हम इसको करेंगे बंद और इसको एक्सेलेरेट करेंगे फुल पे, क्योंकि गाइस हमारी गड्डी एकदम फुल पे ही चलने वाली है और इसमें ऑर्बिट में। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना हम ना हॉर्न बजा के चलते हैं गाइस। ये रियल लाइफ में आपने देखा हो ना, हॉर्न बजा के चलते हैं इसके लिए गाइस। बस भाई, हॉर्न ज़्यादा बजा लिया, चलते हैं गाइस।
ऐसा लग रहा है ना कि एकदम खाली खाली सा है। अब गाइस हमारे पुल के ऊपर से नहीं, वो तो रोड है, ये रोड के ऊपर से देखो हमारी ट्रेन जा रही थी, जल्दी से पहुंच जाएगा। देखो गाइस एकदम एकदम धीरे धीरे चल रहे गाइस हम लोग तो। नाउ पास। और देखो गाइस यहाँ पे 19 कर दिया। देखो गाइस ये था रिवर्स, ये देखो रिवर्स करके देखो। तो यहाँ पे भी एक ट्रैक था। नॉर्मली तो यहाँ पे दो दो ट्रैक होते हैं, यहाँ पे तीन कैसे बना दिया। ट्रेन का मतलब ये गेम का कुछ नहीं था, गेम का कुछ नहीं था गाइस, अभी क्या पता नहीं। यहाँ पे कार भी नहीं खड़ी होती, जैसे आप देखा होगा आपने कि जो ये होता है ना, मतलब क्रॉस करने का वो नीचे ऊपर होता है और फिर वो घंटी बजती है ना, उसमें देखो अगर ना हम ना ट्रेन के ना उधर खड़े रहेंगे तो ना वो हम कार में बैठे हैं या फिर बाइक में बैठे हैं, ठीक है, लेकिन ना ट्रेन ऐसे हॉर्न बजाएगी, लेकिन मुझे तो कहीं है नहीं तो उसका बजाने का ज़रूरत ही नहीं था, इसलिए मैंने थोड़ा सा ही बजा दिया। इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको क्या दिखा मैंने मेरे। ये देखो अभी हम पहुँचने वाले हैं, अभी जाके हमको ऑटो करना है। तो गाइस एक और ट्रैक हो गया, बस हम पहुँचने वाले हैं। थोड़ा सा ब्रेक मार देते हैं क्योंकि यहाँ पे ही हमारा, तो देखो सामने दिख रहा होगा, देखो वो वाले स्टेशन पे पोजीशन ब्रेक मार दीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा आगे खड़ा है, बस इतना काफ़ी रहेगा। और हमने नीचे का कर दिया इसके, देखो गाइस आगे ही है। अभी हम एकदम कब तक नहीं होगा, और सभी ब्रेक मारते हैं। Passenger Express is arriving at platform number 3. Passengers, kind attention. Train number 12655 Passenger Express is scheduled to depart from platform number 3. Passengers,
पहले ही ब्रेक मारनी चाहिए थी, लेकिन हमारे में थोड़ा सा दिमाग ज़्यादा है भाई, तो क्या करें भाई इसका, बट कॉन्फिडेंट आ गया। तो चलो गाइस, आज के लिए तो इतना ही था। अगर आपको हमारा ये लेवल फेल होते हुए मतलब देखते हुए अच्छा लगा तो इस वीडियो को जो भी आपको करना है कर देना, मेरी कोई भी मर्जी नहीं है। हाँ लेकिन मेन बात है सब्सक्राइब करना। तो गाइस मैंने आपको बोला है ना 20 सब्सक्राइबर पे आपको सब प्रोजेक्ट करना है, जैसे part1 पे जो भी है ब्ला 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 वो सब बता दूंगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।